No, no. Actually, at that point of time, there were space movies like ODC being made. In the same years, Aaspaas Ye Ek Do Saal Ke Fark Mein. And NASA has actually borrowed a camera from the same production film that was going to make space movies. Oh, achha. Okay. That's why the same kind of lens of Nikon, I don't remember the... I remembered the name, but I'm not getting it right now because it has very low aperture. And मतलब सबसे बड़ा argument ये था कि उसमें pictures में back में stars और उसकी photo क्यों नहीं आ रही astronauts के. So that is why the means the aperture was very low of those cameras, and that is why it was not able to capture the objects that were lying on a distance. So it was a simple logic, but इतना bullshit इसको present किया जा रहा है क्यों नहीं आ रही यार, पागल हो क्या, पूरा research तो कर लो पहले, फिर तो theory form करो. And also why the flag was waving. हाँ, right. It is something in space that if you move something, it won't come to rest because there's no inertia or friction. So if you actually start moving it, the flag, or it starts a little wave will be there for some time, right. No? Right. So they were like, how is air there on the moon? They even said that. अरे वो भी कह रहे थे कि पांव का इतना बड़ा निशान कैसे है? उनके हिसाब से पांव का बहुत बड़ा निशान था. यार उतना heavy suit होता है भाई. 50 बना ले. वही तो है, मतलब अगर हम वेस्टर्न कल्चर देखे उसमें नॉर्मल जो हैपनिंग से ना कॉन्स्पिरेसी निकल के आ जाते हैं, नहीं ये पॉसिबिलिटी, एक चीज के हजार पॉसिबिलिटी निकाल देते हैं, यहाँ ये हो सकता है, ये हो सकता है, मतलब उसका कोई कॉन्टेक्स्ट ना हो. और इट इज नॉट पॉसिबल टू क्रॉस दैट वैन एलन बेल्ट ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स दैट आवर अर्थ हैज. Right, but it right. was also proven that जो भी हम लोग sheet metal use कर रहे थे for the rocket, the steel and the aluminium sheet, it can actually block 99% of the radiation. And I guess lead was a major component in that as per I recall. And उसमें पाया गया कि पहले ही उन लोगों को डाउट था कि ये क्या क्रॉस कर पाएगा, बट उन्होंने जब उसको टेस्ट करा तो वो काफी सफिशियंट था क्रॉस करने के लिए. सो इतना ज्यादा उसमें कोई चीज फंसी नहीं एक्सपेरिमेंट में, क्योंकि मैंने ये चीज इट वाज अ वेरी थिन शीट कैन एक्चुअली क्रॉस दैट बेल्ट आउट देयर विदाउट गेटिंग डैमेज्ड. राइट So, is theory pe actually I was researching it for the English podcast Curious Bug. So I was coming across all of these points. Or majorly, isme wo log involved the, jinko kisi angle se matlab ye sari theories na hum log jo discuss kar rahe hain, ye alag alag individuals ki hai. Sabne mila ke ye bol diya ki jo ye collective group tha ki moon landing kabhi nahi hui. So again, the government focus try to answer some question, but ab jo nahi manega wo kya hi karenge usko. Wo log bhaiya, isse to fir flat earth theory wale bhi log hain. उनका नहीं सुनोगे वो for some reason. For some reason I don't know what. I didn't even think of watching that video. Why there is a proper video of all the conspiracy theorists only about the flat earth. I did not even watch it. Like seriously. It doesn't make sense. So there is our Vedic science from the like time immemorial knows that earth is around. Is round or planets are round and we are round going round and out. And these people are today saying that it's flat after we have gone into space and watched it and taken pictures. अरे भाई अरे मेरी एक दोस्त थी हमारे ही बैच की, वो एक दिन हम सब लोगों को बैठा के भाई 1.5 घंटे इसी पे लेक्चर दे रही थी. अर्थ फ्लैट है और हमने कहा भैया माता श्री जी जय हो, आप जो है महान है. हमने कहा भैया मतलब गजब है, मैंने उसके सामने नहीं बोला, मैंने कहा भैया महान है ये औरत, पता नहीं कहाँ से थ्योरी. कहती मैंने यूट्यूब से देखा. हमने कहा फिर बहुत बढ़िया. हमने कहा बहुत बढ़िया थ्योरी आप बताइए. वो पॉसिबल कैसे एक स्पेस में ऐसे ऐसे घूमे, क्या धरती सारे बैलेंस ही नहीं बनेगा भाई, क्या लॉजिक है ये. अरे उनके लॉजिक काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स इन एवरीवन्स लाइफ एंड सम काइंड ऑफ स्ट्रगल शुड रिमेन ताकि ये खाली दिमाग शैतान का घर बने ना. People there are so मतलब इनके पास इतना टाइम कैसे होता है टू थिंक दैट द अर्थ इज फ्लैट एंड मून इज फ्लैट एंड एवरीथिंग इज फ्लैट. Like seriously, time hai unke paas. Bandon ke paas itna struggle hota life mein, they don't think all this shit. Ye okay. So coming on to the future aspects of our humanity,
क्योंकि ऑब्वियसली अर्थ पर टाइम में ऐसे इस फेज पे पहुंच जाएगी कि जिसपे हमें मूव करना ही करना पड़ेगा. सो पहली पॉसिबिलिटी हमें मून की लगती है कि हम मून को कॉलोनाइज कर सकते हैं. और इवन तुम अगर SpaceX की साइट पे जाओगे ना तो उनको एग्जैक्ट पता है कि मतलब उनका प्रोग्राम है कि 6 महीने लगेंगे यहाँ से स्पेस क्राफ्ट को मून सॉरी मार्स पहुंचने में. और जो उनका रिसेंट अभी रॉकेट प्रोजेक्ट है उसपे भी वो लोग इम्प्रूवमेंट्स कर रहे हैं और वो ट्राई कर रहे हैं कि वहां पे CO2 वहां और वहां पे ग्रेविटी 36% है दैट ऑफ अर्थ कंपेयर किया जाए तो 36 है. उन्होंने एक्यूरेटली अपने साइट पे लिखा है. और जो वहां पे ओवरऑल एनवायरमेंट है उसमें नाइट्रोजन भी है. सो नाइट्रोजन CO2 है. सो उन्होंने कहा कि अगर हम वहां पे उसका फ्यूजन करेंगे सो पॉसिबिलिटी है कि हम वहां पे लाइफ कुछ हद तक सस्टेन कर सके मीन्स थ्रू आर्टिफिशियल मीन्स. और मुझे पता नहीं क्यों मतलब ऐसा लगता है कि अभी अगर पूरा अगर हो भी जाए मतलब हम सक्सेस हो जाए 2024 में या इवन 2028 तक भी सो यहां से लोगों को उठा के वहां पे बसाना या एक पर्टिकुलर सेक्शन ऑफ सोसाइटी जो कि बहुत रिच होगा उसको वहां पे बसाना उसमें भी बहुत सारे टेक्निकलिटीज होंगे और बहुत सारी चीजें फेल हो सकती हैं. बहुत हाई पॉसिबिलिटी है क्योंकि अगर तुम पैसा है तुम चले भी गए फिर भी वहां के एनवायरमेंट तुम ऐसे वो काइंड ऑफ एक सडन क्या बोलते हैं एज अ शॉक आएगा बॉडी को किसी की भी और किसी भी ह्यूमन बीइंग के बॉडी के लिए बहुत हार्ड चीज होगी एडजस्टिंग टू द एनवायरमेंट ऑफ मून सॉरी टू द एनवायरमेंट ऑफ मार्स. क्योंकि चीज ये है कि वहां पे एक तो पहली चीज ग्रेविटी का फर्क पड़ेगा दूसरा वहां पे सनलाइट जो है वो डिफरेंट आएगी क्योंकि यहाँ पे हमें ज्यादा एक्सपोजर मिलता है. उतने पीछे तुम चले जाओगे तो ऑब्वियसली तुम्हारी जो सनरेज होंगी वो डिफरेंट तरीके से तुम्हें तुम्हारी बॉडी पे रिएक्ट करेंगी. प्लस अदर फैक्टर्स वहां पे होंगे जैसे कि अभी वहां पे बहुत सारा एरिया डिस्कवर्ड नहीं क्योंकि जो हमारे रोवर्स है जैसे क्यूरियोसिटी और बाकी सारे वो भी अभी एक्सप्लोर ही कर रहे हैं. उन्होंने ऐसा नहीं पूरा मार्स घूम के बता दिया कि हाँ भाई ये चीज यहाँ है ये चीज यहाँ ऐसा ऐसा कोई चीज नहीं है. और जो हम लोग वाटर का हम लोग वहाँ वो ढूंढ रहे हैं कि मतलब वहाँ पे जो क्रेटर्स बने हैं जो इवन स्ट्रक्चर्स हैं वो लगता है कि मतलब उस पर कभी वाटर था कभी वो बहुत फलता फूलता प्लेनेट था क्या पता वहाँ पे पहले लाइफ थी बट अभी वो सिचुएशन नहीं है. सो हम अगर वहाँ रहेंगे तो हमें बहुत सारा अपने यहाँ से रिसोर्सेज लेके जाना पड़ेगा ताकि हम वहाँ पे सर्वाइव कर सके और वहाँ पे सस्टेन कर सके लाइफ. सो आई थिंक ऑल दीज कॉम्प्लिकेशंस मेक इट वेरी हार्ड टू लिव अ लाइफ ऑन अ प्लेनेट लाइक मार्स.